राजू भाई अभी तक तुम आया नहीं। राजू, कल 12 बजे तू कैसे भी करके इस रिंग को लेकर स्टेज पे आ जाना। ये भी कोई बात है? ये काम तू मुझ पे छोड़ दे, मैं कैसे भी करके रिंग लेके जाऊंगा। सिर्फ 2 मिनट बाकी है। चला, मुझे कैसे भी करके 2 मिनट के अंदर पहुंचना पड़ेगा। अरे यार, अभी इसे क्या हो गया? अब क्या करूं?